Yes, Mr. Rafiq, please allow me to share. Mr. Rafiq. Yes, sir. Yes, sir. Okay. Thank you. Okay, I think we should start. So yesterday we were talking about the data screening. In data screening, what are the problem we have facing, like wrongly entered data and the points, the data which are out of control, check for missing values and deciding how to deal with the missing values, check for outliers and deciding how to deal with outlier, check for normality that your data follow normal or not. So these are the important points which are used, try to check in the data screening section. Now, the next part is how to check the descriptive, how to check the data screening in the in your data set. Suppose, just go to your data. Now, this is your data. This is hypothetical data as we discussed in the last lecture. This is your hypothetical data and we try to check the data screening. Is any value missing? Is any value out of the range? Just want to check. Just go to analyze and go to descriptive, then go to frequency and just check in which the variable in which you are interested. Like you are interested in age of a person, just click on it. You are interested in health score, just click on it. So, and you are interested in personality score, just click on it. So next thing is statistic. Click on statistic. Three sections are there, statistic, charts, and format. No need to touch format, just statistics. These are the statistical characteristic in which you are interested. Click on mean. If you are interested in mean, you are interested in sum, click on it. If you are interested in standard deviation, click on it. Minimum value interested, maximum value variance. Just click on it in which you are interested. And if you are interested in chart, click on it. Otherwise, no need to check it in the data screening. Click on OK. Now, here we can see that the these are the statistics. These are the outputs in the data screening section. No value is missing. Just see it here, missing 000 in age of a person, zero values are missing. Health score, zero values are missing. And in personality score, zero values are missing. So none of the values in the out of 25 are missing in your in our data set. What is the mean of age of a person? 37.72 is the mean, standard deviation, variance, and sum. So these are the basic descriptives of the, just we can say that data screening of our data and want to check is any data is missing or not. So next thing is how to check the outliers. Now come to the point outlier. Just as I talked earlier in the last lecture, what we are doing with the missing values, what
which type of problem face at the time of missing values. Study may be complex, subject purposefully did not answer, question may be confusing, miss the questions, question may not be provide appropriate choice due to data entry mistake. So there are so many cases arises at the time of survey and when we perform any questionnaire, when we make any questionnaire or distribute any question survey for survey. So sometimes respondent does not does not provide any proper information or maybe intentionally intentionally forget and not provide the answer in with whatever be your question. So what we deal with the missing value, just remove the missing values by the by arbitrary imputation method. Arbitrary imputation method means हम क्या करेंगे उसको मिसिंग वैल्यूज को नियर बाई वैल्यूज से हम उसको रिप्लेस कर देंगे. सपोज करिए कोई वैल्यू आपने एज पूछी है या कोई ऐसा डेटा है इनकम है उसने नहीं प्रोवाइड करी है तो मिसिंग वैल्यूज के थ्रू नियर बाई जो वैल्यूज है हमारी उन नियर बाई वैल्यूज का यूज करके हम मिसिंग वैल्यूज को रिप्लेस कर देंगे. अदरवाइज अगर आप कंप्लीटली रिमूव करेंगे तो प्रॉब्लम क्या अराइज होती है कि रिमूव करने पे एक इंफॉर्मेशन लॉस होने की चांसेस होते हैं और इंफॉर्मेशन जब लॉस हो जाएगा तो हमें आउटपुट जो हमें मिलना चाहिए उस तरह से आउटपुट नहीं मिल पाएगा. तो हम ट्राई करते हैं बेस्ट मेथड है कि इंप्यूटेशन मेथड के थ्रू आर्बिट्रेरी इंप्यूटेशन में. आर्बिट्रेरी इंप्यूटेशन मीन्स वी यूज द मीन मीडियन एज फॉर एज आवर डेटा नीड. तो जिस तरह से हमारा डेटा है हम आर्बिट्रेरी इंप्यूटेशन मेथड से मिसिंग वैल्यूज को रिप्लेस कर देते हैं. नेक्स्ट है हमारा हाउ टू डील विद द मिसिंग वैल्यूज. जैसे मैंने बताया मिसिंग वैल्यूज अभी मैंने देखा कि डेटा स्क्रीनिंग हम कर रहे थे और मिसिंग वैल्यूज आउटपुट में हमें किस तरह मिलती है कि जो मिसिंग वैल्यूज हमारे आउट ऑफ 25 में जीरो वैल्यूज मिसिंग थी. नेक्स्ट है हमारा आउटलायर्स. आउटलायर्स मैंने बताया आपको आउटलायर्स आर डेटा विच आर अवे फ्रॉम द बल्क ऑफ द डेटा. यानी जो हमारे नियर बाई वैल्यूज हैं और सडन कोई जंप मिल जाता है एज का. सपोज करिए कोई डेटा है आपके पास 25, 26, 30, 31 और सडन आपके पास 72. तो ये जो फ्लक्चुएशन क्रिएट होता है डेटा, ये आपके मीन को भी इफेक्ट करेगा, आपके आउटपुट को इफेक्ट करेगा. तो क्या करते हैं हम कि इस आउटलायर्स में समटाइम्स हम उसको रिमूव कर देते हैं, डिलीट कर देते हैं या उसको हम ट्रांसफॉर्म कर देते हैं. तो जनरली प्रॉब्लम आउटलायर्स की वजह से जो हमारा नॉर्मेलिटी में भी प्रॉब्लम आती है कि डेटा हमारा नॉर्मेलिटी जब हम चेक करते हैं कि डेटा नॉर्मल फॉलो कर रहा है या नहीं कर रहा है. तो क्योंकि जब कोई बल्क ऑफ द डेटा से कोई पॉइंट एकदम एक्सट्रीम पे पहुंच जाता है, सपोज सारी वैल्यूज 50 के अराउंड आपके लाई कर रही हो, सडन वो 80 के या 90 के अराउंड हो जाती है, तो आपको देखने में ही पता चल जाता है कि वो मिसिंग ये जो वैल्यू है ये आउटलायर है. तो ये आपके जो नॉर्मेलिटी की कंडीशन में भी प्रॉब्लम क्रिएट करेगी. तो इसको किस तरह हम डील करते हैं, जस्ट गो टू एनालाइज, क्लिक ऑन डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स एंड क्लिक एक्सप्लोर. अगेन गो टू एनालाइज, गो टू डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स एंड गो टू एक्सप्लोर. मूव ऑल द वेरिएबल्स इन द वेरिएबल विंडो. स्टैटिस्टिक्स में क्लिक करेंगे, देन गो टू आउटलायर्स एंड प्लॉट्स एंड क्लिक ओके. डिस्क्रिप्टिव एंड गो टू एक्सप्लोर किस तरह करेंगे हम SPSS में, जस्ट गो टू इफ योर डेटा सेट इज दिस वन, ये आपका डेटा सेट है, जस्ट गो टू एनालाइज गो टू डिस्क्रिप्टिव गो टू एक्सप्लोर टू चेक द आउटलायर ऑफ योर डेटा सेट. अगेन now we want to check how to check, just go to analyze, descriptive and go to explore pe gaye to hume kya hum interested hai, suppose I am interested in age of a person, just click on it, age of a person. I am interested in suppose health score, click on it, just go to statistics, outliers, I'm interested in outliers, click on it, just continue. Yani statistics mein jaake just click on outliers, outliers pe aapko click karna hai, then okay. And again
in plots, go to plots, click stem and leaf. Stem and leaf plot by default consider करता है, लेकिन stem and leaf plot small data के लिए होता है. Stem and leaf plot आप लोग जानते होंगे कि if you have two points in the data set, first point is stem and second in leaf. So stem and leaf 12 number है, one is stem, second two is leaf. In 20 two is stem, zero is leaf. तो स्टेम लीफ एक तरह का प्लॉट होता है, वो स्मॉल डेटा सेट के लिए यूजफुल होता है. तो बाय डिफॉल्ट इट कंसीडर एसपीएसएस स्टेम लीफ. सो आई एम नॉट इंटरेस्टेड इन स्टेम लीफ, जस्ट अनक्लिक ऑन इट एंड कंटिन्यू. ओके करेंगे. नाउ गो टू द आउटपुट. आउटपुट में हम देख रहे हैं कि हमारे पास जो एक्सप्लोर में आउटपुट है हमारा, आई जस्ट इंटरेस्टेड इन एज ऑफ अ पर्सन टू चेक द आउटलायर इन दीज वेरिएबल्स. व्हाट आर दीज वेरिएबल्स? Age of a person and health score. 25%, 100% data sets are valid. No values are missing. Zero values are missing. So what is the basic descriptives? Because by default, it SPSS, when we want to check the outliers in SPSS, descriptive statistics considered by default. So age of a person, mean values are there. Skewness, kurtosis, all values are there. And health score, all values are there. So and after that, for age, what is it? Age of a person. Age of a person, what is it? This is the box plot. Box plot basically gives you the outlier summary. Basically, outlier box plot kya hota hai aapka? 5-point summary batata hai aapka. Ye box plot kehlata hai. Box plot is a 5-point summary. What are the 5-point summary? Minimum observation, first quartile, second quartile, third quartile, and maximum observation. Again, first, this one is the minimum observation. This one is the first quartile. This one is the second quartile. This one is the third quartile. And this one gives you the maximum observation. So what is the meaning of this one? Second quartile. Second quartile is nothing but median. Median, first quartile. First quartile, quartile means the point which gives you the point below which 25% observation lie and above 75% observation lie. So this one is Q1. The second one is, this one is Q2. Q2 means median. So aapko basically box plot 5-point summary batata hai. Aapko batata hai ki jo aapka data set hai, uska minimum observation kitna hai aur maximum observation kitna hai. And this one line gives you the maximum, median of your data set. Q1, Q2, Q3. And sometimes in many books, it said the box whisker plot. Box or whisker plot ka matlab kya hota hai? Whiskers, what are whiskers? Whiskers means this is hand. This one is this distance. Whisker means hand ho gaya aapka. This one is whisker. Whisker ye kehlata hai. So ye basically age of a person mein hum keh sakte hain ki age of a person mein box plot ke through 5-point summary, ek brief स्ट्रक्चर हमें मीडियन के साथ डेटा सेट का मिल जाता है. इसी तरह बॉक्स प्लॉट बेस्ट वे है जब भी आप एनालिसिस करेंगे आउटलायर्स या कोई भी डेटा सेट का, 5-point समरी के जब भी आपको बनाना हो तो बॉक्स प्लॉट हम इस तरह से प्लॉट कर सकते हैं. दूसरा हमारा बॉक्स प्लॉट था हेल्थ का. देखिए हेल्थ हमारा दूसरा बॉक्स प्लॉट था. हेल्थ में हम देख सकते हैं कि हेल्थ के लिए ये जो बॉक्स प्लॉट है इसका, दिस वन इज Q1, this one is minimum observation, this one is your Q1, this one is median, similarly Q3, and this one is maximum observation. So this is the box plot of your data set, and these are the outliers of your data set. So inko hum remove kar denge aur ya transform kar denge. To is tarah se hum deal karte hain apne outliers ko. The next thing is, देखिए ये सारी चीजें अभी हमने डिस्कस की. आउटलायर्स विद इन दी ग्रुप अगर आपको चेक करना हो, सपोज यू आर इंटरेस्टेड इन आउटलायर्स विद इन ग्रुप्स, मींस यू आर इंटरेस्टेड इन हेल्थ स्कोर एंड यू वांट टू चेक द आउटलायर्स अकॉर्डिंग टू जेंडर. जेंडर मींस इन आवर डेटा सेट सपोज male and female are there and you want to check the outliers in your data set and you want to make box plot for according to gender, means for male separately and for female separately. So kya karenge? Just go to analyze, go to descriptive and click explore.
gender in the factor list and rest is rest of the procedure will be same. तो factor list में बस आपको gender move कर लेना है. किस तरह हम करेंगे एक बार इसको भी देख लेते हैं. Again, go to again go to data. This one. Yes. Go to analyze. Go to descriptive. Then go to explore. And you are interested. Suppose you are interested in age of a person. You are interested in age of a person. You want to check the age according to your gender. What is your factor list? Factor list means which type of category you are interested. Means suppose you are interested according to gender. Gender according age according to gender. So gender ko aap click kar denge factor list. Click on factor list and rest procedure will be same. So statistics mein aap click karenge descriptive by default consider karta hai. Click on outliers. Continue. प्लॉट्स में आप इंटरेस्टेड हैं स्टेम एंड लीफ एंड क्लिक ऑन इट एंड रेस्ट प्रोसीजर विल बी सेम. क्लिक ऑन ओके. नाउ वी चेक द डेटा अकॉर्डिंग टू जेंडर. नाउ चेक सीट हियर. जस्ट सी द जेंडर अकॉर्डिंग टू जेंडर. मेल 14 मेल आर देयर. फीमेल 11 फीमेल. इन योर डेटा 14 मेल्स आर द रिस्पोंडेंट एंड 11 फीमेल आर 11 females are respondent. So according to 100% male and 11% 11 females 100% respond means no values are missing. So just come to the box plot and where we can see that this one age of a person. So within the box it your box plot bifurcated according to gender. It's this one is for male age and this one is for female age. So is tarah se aap bifurcate kar sakte hain according to gender of your data set. So gender ke according aap age ko bifurcate kiya aapne outlier check karne ke liye box plot bana sakte hain. Now come to the next point. I already discussed with dealing with outliers. मैंने पहले ही बताया आपको कि delete the value if only few outliers. Second option क्या है outlier से deal करने का? Delete the variable if you feel question was poorly constructed. Sometimes क्या होता है कि poorly constructed हम इसलिए कह रहे हैं कि कभी कदार ये होता है कि questions जो आप frame कर रहे हैं जब आपका ऑब्जेक्टिव क्लियर नहीं होता है तो प्रॉब्लम यही अराइज होती है कि आप questions आपके questions में repetitions हो जाता है. क्योंकि मेनी टाइम्स वी सॉ दैट व्हेन समवन आस्क्ड कम टू मी एंड सेड दैट प्लीज सर एनालाइज प्लीज सर अप्लाई द टी टेस्ट एंड आई आस्क व्हाई यू आर इंटरेस्टेड इन टी टेस्ट बट सेड प्लीज सर प्लीज अप्लाई टी टेस्ट लगा दीजिए. लेकिन टी टेस्ट के लिए मैंने उनसे पूछा कि भाई आपका ऑब्जेक्टिव क्या है. तो ऑब्जेक्टिव उनका क्लियर नहीं होता और ऑब्जेक्टिव जब क्लियर नहीं होगा तो आपके क्वेश्चंस में रेपिटिशंस होंगे. आपके क्वेश्चंस में नंबर ऑफ क्वेश्चंस इंक्रीज हो जाएंगे और जब क्वेश्चन क्लियर नहीं होता है तो आप जब क्वेश्चनायर फ्रेम करेंगे तो क्वेश्चनायर फ्रेम करने में आप डेविएट हो जाएंगे अपने ऑब्जेक्टिव से. तो ऑब्जेक्टिव जब आपका क्लियर होगा तभी आपका जो क्वेश्चनायर है वो प्रॉपर होगा. और ज्यादा लेंथी क्वेश्चनायर जब बन जाता है तो रिस्पोंडेंट को आंसर करने में प्रॉब्लम होती है और वो इंटरेस्ट नहीं लेता है. और लेस नंबर ऑफ क्वेश्चन साइकोलॉजिकल इफेक्ट एक तरह से आप कह सकते हैं कि जल्दी रिस्पॉन्ड कर देता है. तो जब आपका ऑब्जेक्टिव क्लियर होगा तो आपके क्वेश्चंस में किसी तरह की प्रॉब्लम क्रिएट नहीं होगी. थर्ड ऑप्शन है ट्रांसफॉर्म द वैल्यू. चेंज द वैल्यू टू द नेक्स्ट हाइएस्ट लोवेस्ट नॉन आउटलायर नंबर. और फोर्थ ऑप्शन इज ट्रांसफॉर्म द वेरिएबल अकॉर्डिंग टू सम मेथड. सो इस तरह से हम आउटलायर से डील करते हैं. Next and most important part is check for normality. Check for normality. Why it is important? Because this normality section is important because when you perform any test for testing, the normality is an important condition. What is normality? Normal distribution is a symmetric bell-shaped curve defining by things
मीन एंड वेरिएंस, यानी नॉर्मेलिटी हमें एक इंपॉर्टेंट कंडीशन है कोई भी टेस्ट अप्लाई करने से पहले। कोई भी टेस्ट अप्लाई कर रहे हैं, सपोज टी टेस्ट है आपका, टी टेस्ट में कोई भी आप ले सकते हैं, सिंगल मीन टी टेस्ट फॉर सिंगल मीन, टी टेस्ट फॉर टू इंडिपेंडेंट सैंपल टी टेस्ट, पेयर टी टेस्ट एंड एनोवा टेस्ट, एनोवा वन वे एनोवा टू वे एनोवा, ये सारी चीजों के लिए आपका डेटा नॉर्मल होना चाहिए। अगर नॉर्मल नहीं है देन इट इज देन वी परफॉर्म द नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट। यानी कोई भी पैरामेट्रिक टेस्ट परफॉर्म करने के लिए डेटा मस्ट बी नॉर्मल। अगर डेटा नॉर्मल नहीं है तो हम नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट की तरफ मूव करते हैं। Why normality important? Most statistical tests rely upon the assumption that your data is normal. Is data normal? Yes, we use the use parametric test. कौन कौन से parametric test? T हो गया आपका और ANOVA हो गया one way और two way, तो इस तरह से आप parametric test use कर सकते हैं। What are, अगर data normal नहीं है then we use non-parametric test. What are the non-parametric test? Sine test, Wilcoxon, Sine-Dang test, Mann-Whitney, U-test, Kruskal-Wallis test. So these are the non-parametric test. And there is an alternative of parametric. Sometimes आपका data follow नहीं कर रहा है normality, लेकिन फिर भी आपने perform कर दिया parametric test without checking that your data follow normal or not. तो अगर डेटा फॉलो नहीं कर रहा है नॉर्मल को तो आप इजली नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट की तरफ मूव कर सकते हैं। लेकिन प्रॉब्लम क्या होती है, नहीं हमने अप्लाई कर दिया विदाउट चेकिंग दैट योर डेटा फॉलो नॉर्मेलिटी और नॉट। तो जब हमारे पास अल्टरनेट हर चीज का मौजूद है, यानी टी टेस्ट अगर सपोज करिए कोई आते हैं कहते हैं टी टेस्ट हमें अप्लाई करना है, तो टी टेस्ट हमारा डेटा फॉलो नहीं कर रहा है, तो हमने क्या किया कि पेयर टी टेस्ट के लिए हमने Wilcoxon Sine-Dang test use कर लिया, उसका alternate है। अगर हम pair t-test लगाना चाहते हैं, नहीं normal follow कर रहा है, no need to worry। अगर आपका two sample independent t-test check करना है, तो उसका alternate आपका Mann-Whitney U-test है, और अगर ANOVA perform करना है, उसका alternate Kruskal-Wallis test है, S-test है, तो आप परेशान होने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं, क्योंकि अगर normal follow नहीं कर रहा है, तो आप non-parametric test की तरफ move कर जाइए। और गलत लगाना नहीं चाहिए, कभी भी गलत टेस्टिंग किसी भी कंडीशन, क्योंकि इंपॉर्टेंट कंडीशन है। और कभी कदार ये देखा गया है कि आप अप्लाई कर देते हैं, आप टेस्टिंग आपके पेपर पब्लिश हो जाते हैं, और प्रॉब्लम क्या होती है जब वो चेक करता है कोई और कभी सामने आता है तो देखते हैं कि ये रिजल्ट ही गलत है पूरा, और ये पूरा मतलब पब्लिश तो हो जाते हैं, लेकिन जब किसी के पास ऐसा आ जाता है तो वो उस पर क्लेम भी करते हैं कि नहीं ये मेथड ये कंडीशन ये सही नहीं है, तो वो उस पर दूसरे फर्दर फिर उसको कॉरिजेंडम के थ्रू उसको चेक करते हैं। मीन्स कहने का ये कि जब टेक्निक्स हमारे पास अगर अवेलेबल है देन नो नीड टू परफॉर्म रॉन्गली परफॉर्म एनी टेस्ट। अब नेक्स्ट स्टेप इज हाउ टू चेक द डेटा नॉर्मल और नॉट। देयर आर थ्री डिफरेंट मेथड। द फर्स्ट वन इज चेक थ्रू हिस्टोग्राम, द सेकेंड मेथड इज चेक थ्रू स्क्यूनेस एंड कर्टोसिस, एंड द थर्ड वन इज नॉर्मेलिटी प्लॉट विद टेस्ट, नॉर्मेलिटी प्लॉट विद टेस्ट। तो इन दोनों टेस्ट के थ्रू, तीनों चीजों के थ्रू हम डेटा नॉर्मेलिटी चेक करते हैं। तो पहले वन बाई वन वी गो थ्रू द हिस्टोग्राम कर्व। सपोज हाउ टू चेक द नॉर्मेलिटी, द फर्स्ट स्टेप इज चेक, फर्स्ट मेथड इज हिस्टोग्राम विद नॉर्मल कर्व। हाउ टू चेक इट, गो टू एनालाइज, गो टू डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स एंड क्लिक ऑन फ्रीक्वेंसी एंड क्लिक ऑन चार्ट एंड हिस्टोग्राम विद नॉर्मल कर्व। सो डिस्क्रिप्टिव एंड फ्रीक्वेंसी। नाउ कम टू द डेटा, नाउ कम टू द डेटा दिस वन, गो टू एनालाइज, गो टू डिस्क्रिप्टिव, गो टू फ्रीक्वेंसी, अगेन एनालाइज, गो टू डिस्क्रिप्टिव, गो टू फ्रीक्वेंसी, and you are interested in age of a person, health score and personality score. Suppose you are interested in these three variables to check that this data follow normality or not. So click on charts and here see fourth one is, first one none, second bar chart, pie chart, histogram. Click on histogram and click on with normal curve. Click on histogram and click on normal curve. Continue and click on OK. Now come to the output. Just see the output. See the output. And here
see this one, histogram. See, this one seems to be bell-shaped curve. It seems that data follow normal age of a person. So this one, the histogram, and draw the normal curve. It seems that it data follow normality. But the problem arises that reviewer said that no, it little bit skewed, rightly skewed or left skewed. It not, you are saying that no, data is follow normality, but reviewer kehta hai nahi, mujhe thoda rightly skewed lag raha ya left skewed lag raha ya I am not interested in histogram. So what we do, we should move toward the normality. And reviewer sometimes said that please apply some test, please apply some any testing, and please use the any p value, prove it by using p value. Tab aap kya karenge, then go to normality plot with test. To is tarah se hum ek option hai ki histogram with plots, histogram with normal curve ke through hum check kar sakte hain. To ye ek tarika hai, ek method hai. Go to analyze, go to descriptive, go to frequency, and click on histogram, and again click on normal plot with curve. To is tarah se hame ये ऑप्शन मिल सकता है. नेक्स्ट है हमारा, नेक्स्ट मेथड है, द नेक्स्ट मेथड इज बाय यूजिंग द स्क्यूनेस एंड कर्टोसिस वैल्यू. देखिए इस तरह से ये मैंने ग्राफ लिया है जस्ट आपको समझाने के लिए कि हेल्थ स्कोर इस तरह से अगर हम चेक करते हैं. अभी मैंने एसपीएसएस पे करके भी दिखाया आपको कि हेल्थ स्कोर का इस तरह से ग्राफ आता है, पर्सनैलिटी स्कोर का नॉर्मल फॉलो कर रहा है, एक्टिविटी स्कोर एंड एवरेज स्कोर. सपोज आपको चेक करना है स्क्यूनेस कर्टोसिस भी एक मेथड है टू चेक दैट योर डेटा फॉलो नॉर्मेलिटी और नॉट. तो इस तरह से कैसे, स्क्यूनेस क्या होता है, स्क्यूनेस गिव द सिमेट्री ऑफ द डिस्ट्रीब्यूशन, एंड कर्टोसिस शोज दैट पीकनेस ऑफ द कर्व एज कंपेयर टू द नॉर्मल कर्व. यानी जो आपका स्क्यूनेस कर्टोसिस मेथड के थ्रू भी हम चेक कर सकते हैं कि डेटा आपका नॉर्मेलिटी फॉलो कर रहा है या नहीं. तो जनरली माइनस कोई थंब रूल नहीं है, बट -2 to +2 अगर आपकी स्क्यूनेस और कर्टोसिस की वैल्यू लाई कर रही है, देन यू कैन से दैट योर डेटा फॉलो नॉर्मल नॉर्मेलिटी कंडीशन, अदरवाइज नॉट. लेकिन कोई ऐसा रूल नहीं है, कुछ लोग इसको -3 to +3 कहते हैं, कुछ -2 to +2 कहते हैं. तो इसलिए रिलायबिलिटी थोड़ी सी वीक हो जाती है कि इट बेटर टू अप्लाई द नॉर्मेलिटी प्लॉट विथ टेस्ट. तो स्क्यूनेस कर्टोसिस के थ्रू भी अगर आप देखना चाहते हैं तो जनरली हम गो टू एनालाइज, गो टू डिस्क्रिप्टिव, एंड गो टू एक्सप्लोर, एंड क्लिक ऑन ओके. तब आपको वो स्क्यूनेस और कर्टोसिस भी आपका डेटा सेट में मिल जाएगा. किस तरह, देखिए नाउ गो टू डेटा सेट, गो टू एनालाइज, गो टू डिस्क्रिप्टिव, गो टू अगेन, गो टू डिस्क्रिप्टिव, सॉरी analyze, go to descriptive, go to frequency, and statistics में आप यहां से भी पता कर सकते हैं. देखिए आपका skewness और kurtosis यहां से भी show हो रहा है. आप interested हैं ये सारे data में, now come to the data according to, now you, we want to check that data follow normality or not according to skewness and kurtosis. अभी तो हमने देखा कि ये normality हिस्टोग्राम विद नॉर्मल कर्व के थ्रू देखा कि डेटा हमारा फॉलो कर रहा है, हम कह रहे हैं कि डेटा हमारा बेल शेप्ड कर्व फॉलो कर रहा है, इसलिए डेटा हमारा नॉर्मल है. नाउ वी वांट टू चेक थ्रू द स्क्यूनेस एंड कर्टोसिस. स्क्यूनेस और कर्टोसिस के थ्रू भी अगर हम चेक करना चाहें तो हम देख सकते हैं. देखिए आप एज ऑफ अ पर्सन में आ जाइए, नॉर्मली एज ऑफ अ पर्सन पे अगर हम देखें, ये सी द एज ऑफ अ पर्सन एंड let me check this one. Age, this one the statistic, age of a person, health score or personality score, these three variables in which we are interested, or inhi ko humne abhi normal graph se bhi check kiya. Skewness or kurtosis dekhiye, skewness kitni aa rahi hai, -0.371, aur sabhi ki value 0.371, 0.627, and personality score ki 0.379. means -2 to +2 के बीच में लाई कर रही. सिमिलरली फॉर कर्टोसिस 0.309, 1.89, -0.201. तो ये हम कह सकते हैं कि जो हमारा डेटा है
माइनस टू टू प्लस टू लाई कर रहा है तो हमारा डेटा नॉर्मेलिटी कंडीशंस को फुलफिल कर रहा है, डेटा हमारा फॉलो कर रहा है, नाउ वी आर एबल टू परफॉर्म एनी पैरामेट्रिक टेस्ट। लेकिन एज आई टोल्ड अर्लियर दैट समटाइम्स रिव्यूअर नॉट इंटरेस्टेड इन सच टाइप बिकॉज इट इज अ थंब रूल एंड ही सेड दैट प्लीज अप्लाई प्लीज प्रूव इट थ्रू सम स्टैटिस्टिकल टेस्ट, सो no need to worry about it, just see the next step. Next step is how to deal with normality with test. So there is a test, KS test, Kolmogorov Smirnov test and Shapiro-Wicks test. KS test and SW test. These tests are used to check the normality of your data set. Kolmogorov Smirnov test, KS test and Shapiro-Wicks test are used to check the normality plot with test. So how can we deal it? कैसे हम इसको डील करेंगे? सबसे पहले गो टू एनालाइज, गो टू डिस्क्रिप्टिव, गो टू एक्सप्लोर, गो टू एनालाइज, गो टू डिस्क्रिप्टिव, गो टू एक्सप्लोर। तो एक्सप्लोर पे जाएंगे सेम मेथड एंड अनक्लिक द स्टेम एंड लीफ एंड क्लिक ऑन ओके। नाउ कम टू द डेटा सेट, नाउ कम टू द डेटा सेट, सॉरी come to the data, just see it here, see, now come to the data, go to analyze, go to descriptive, go to analyze, to descriptive and go to explore, analyze, then go to descriptive, then go to explore, to check the normality plot with test. I am interested in age of a person and I am interested in health score. Now I am interested in plots, normality. Just click on, unclick the stem and leaf plot and click on normality plot with test. So ye normality plot with test ko okay kar denge and continue kar denge. Again, see, analyze, go to analyze, go to descriptive, again go to explore, analyze, go to descriptive and again go to explore, click on it, you are interested in, reset it, reset karenge to same pehle jaisa ho jayega, you are interested in age of a person, click on it, you are interested in health score, click on it, go to plot, you are interested in you are not interested in stem and leaf, unclick, you are interested in normality plot with test, click on it, continue, okay. Now come to the normality plot with test, see the normality plot with test, see it here, normality plot with test, normality plot with test mein aap dekh pa rahe hain isko, screen share ho rahi hai sabhi ko, yes, नॉर्मेलिटी प्लॉट विद टेस्ट में आप देखिए वैल्यू, पी वैल्यू देखिए, दिस इज केएस टेस्ट, कोल्मोग्रोव स्मिर्नोव टेस्ट, दिस वन इज शैपरोविक्स टेस्ट, केएस टेस्ट एंड शैपरोविक्स टेस्ट, बोथ टेस्ट आर यूज फॉर नॉर्मेलिटी ऑफ योर डेटा सेट। अब ये देखिए एज ऑफ अ पर्सन 0.200 एंड शैपरोविक्स टेस्ट, दिस सिग वैल्यू मीन सिग्निफिकेंट वैल्यू, पी वैल्यू, this one is p value, if p value is greater than 0.05, if your p value is greater than 0.05 then we reject the null hypothesis. So agar aapki p value zyada hai 0.05 se to hum null hypothesis ko, if p value is low null has to go, p value agar aapki kam hai तो नल रिजेक्ट हो जाएगी नल हाइपोथेसिस। तो इस केस में हमारा डेटा फॉलो कर रहा है, यहाँ पे 0.200 है यानी 0.05 से ये वैल्यू ग्रेटर है आपकी, देखिए 0.200 तो पी वैल्यू 0.05 से आपकी ये पी वैल्यू ग्रेटर है तो आपने एक्सेप्ट कर ली नल हाइपोथेसिस। और नल हाइपोथेसिस क्या थी? योर डेटा फॉलो नॉर्मेलिटी कंडीशन। आपकी हाइपोथेसिस यहाँ इस केस में बनेगी
डेटा फॉलो नॉर्मेलिटी कंडीशन वर्सेस अगेंस्ट जो एच वन बनेगी अल्टरनेट हाइपोथेसिस डेटा डिज नॉट फॉलो नॉर्मेलिटी कंडीशन. सो पी वैल्यू इज ग्रेटर देन 0.05 नल हाइपोथेसिस एक्सेप्ट. अगर पी वैल्यू लेस देन 0.05 अगर बड़ी है तो हम हाइपोथेसिस रिजेक्ट कर देंगे. तो हेल्थ स्कोर में भी देखिए आपकी 0.200 आ रही है शेप्रोविक्स टेस्ट, यानी पी वैल्यू ग्रेटर है तो हाइपोथेसिस एक्सेप्ट हो गई, मींस डेटा नॉर्मल फॉलो कर रहा है. और शेप्रोविक्स टेस्ट के थ्रू भी अगर हम देखें 0.5, दोनों केसेस में 0.5 और 0.1 बोथ वैल्यूज आर ग्रेटर देन 0.05. 0.05 मींस अल्फा. अल्फा क्या होता है? आपका लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस जो आप पहले से ही फिक्स कर देते हैं. यानी अल्फा को हम देखते हैं जनरली टाइप वन एरर होती है और अल्फा इज आल्सो नोन एज टाइप वन एरर और अल्फा से लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस भी कहते हैं. तो अल्फा टाइप वन क्या कहते हैं? टाइप वन एरर होती है आपकी प्रोबेबिलिटी ऑफ रिजेक्टिंग व्हेन रिजेक्टिंग एच नॉट व्हेन इट इज ट्रू. रिजेक्ट द नल हाइपोथेसिस व्हेन इट इज ट्रू. रिजेक्ट कर दिया आपने जबकि वो सही थी. लेकिन अल्फा में लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस को भी हम कहते हैं. तो लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस आपकी जो अल्फा जो हम यूज करते हैं कि पी इज जिसे हम कंपेयर कर रहे हैं पी वैल्यू को, तो अल्फा होती है लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस. लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस को हम कहते हैं कि मैक्सिमम वैल्यू ऑफ टाइप वन एरर विच वी फिक्स, यानी मैक्सिमम वैल्यू जो टाइप वन एरर जो रिस्क को हम फिक्स कर देते हैं. अल्फा और बीटा दो तरह की रिस्क होती है, टाइप वन एरर एंड टाइप टू एरर. टाइप वन एरर ज्यादा सीवियर होती है एज कंपेयर, इसलिए दोनों को हम एक साथ मिनिमाइज नहीं कर सकते. अल्फा ज्यादा सीवियर होती है क्योंकि आप क्या करते हैं रिजेक्टिंग एच नॉट व्हेन इट इज ट्रू, किसी सही को गलत आप रिजेक्ट कर देते हैं जबकि वो सही था, तो ये ज्यादा सीवियर होती है. इसीलिए हम अल्फा से कंपेयर करते हैं, बाय डिफॉल्ट 5% हम कंसिडर करते हैं, इसलिए इसको 0.05, अल्फा को हम 0.05 ले लेते हैं. तो यहाँ दोनों केसेस में हमारी 0.05 से हमारी ग्रेटर है, तो हमारी इस कंडीशन में डेटा हमारा नॉर्मल फॉलो कर रहा है. तो टेस्ट फॉर नॉर्मेलिटी में अकॉर्डिंग टू ऑल थ्री टेस्ट यूजिंग नॉर्मल कर्व, हिस्टोग्राम विद नॉर्मल कर्व, बाय यूजिंग कर्टोसिस, बाय यूजिंग नॉर्मेलिटी प्लॉट विद टेस्ट, आर डेटा फॉलो नॉर्मल. आर डेटा मींस एज ऑफ अ पर्सन एंड हेल्थ स्कोर, बोथ डेटा फॉलो द नॉर्मेलिटी कंडीशन एंड वी आर एबल टू अप्लाई द पैरामेट्रिक टेस्ट ऑन दीज वेरिएबल्स. तो इस तरह से हम एज ऑफ अ पर्सन और हेल्थ स्कोर के साथ मतलब अब इनको नॉर्मेलिटी जब हमारी फुलफिल कर लेगी तब हम इनका यूज करके नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट पैरामेट्रिक टेस्ट यूज कर सकते हैं. नाउ कम टू द नेक्स्ट पार्ट. दिस इज क्यूक्यू प्लॉट. क्यूक्यू प्लॉट ऑल्सो गिव्स यू द नॉर्मेलिटी कंडीशन, बट when most points lie within the lines, near the lines, then we say that data follow normal, otherwise not. तो क्योंकि प्लॉट के थ्रू भी हम नॉर्मेलिटी चेक कर सकते हैं, लेकिन बेस्ट है आपका कि नॉर्मेलिटी प्लॉट विद टेस्ट यूज करें. देखिए नॉर्मेलिटी प्लॉट विद टेस्ट में यहाँ भी मैंने एक स्क्रीन शॉट लेकर के पीपीटी में शो किया है, तो यहाँ भी आप देख सकते हैं सेम आ रही है. तो बोथ वैल्यू दिस वैल्यू एंड दिस वैल्यू बोथ वैल्यू पी वैल्यू ग्रेटर देन 0.05, सो वी एक्सेप्ट null hypothesis and null hypothesis or null hypothesis is our data follow normality condition. So now we are ready to perform any type of analysis after fulfill all the conditions, after checking all the assumptions like data screening, outliers, missing values and normality. So data analysis mein hamare do part hote hain, basically descriptive statistics एंड इन्फ्रेंशियल स्टैटिस्टिक्स. डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स में हमारे पास सपोज वी आर इंटरेस्टेड इन मीन मीडियन रेंज स्टैंडर्ड डेविएशन एंड ग्राफिकल मीन्स दे कम्युनिकेट इंफॉर्मेशन विजुअली. हिस्टोग्राम, बार चार्ट, पाई चार्ट, स्कैटर डायग्राम. स्कैटर डायग्राम किसको कहते हैं? स्कैटर डायग्राम इज यूज टू नो द रिलेशनशिप बिटवीन टू वेरिएबल्स. तो स्कैटर डायग्राम इज इंपॉर्टेंट फॉर द कोरिलेशन. इफ यू वॉन्ट टू चेक द रिलेशनशिप बिटवीन टू वेरिएबल्स वी यूज द स्कैटर डायग्राम. एंड स्टैटिस्टिकल इन्फ्रेंस में दो पार्ट होते हैं, एस्टिमेशन एंड हाइपोथेसिस टेस्टिंग. तो स्टैटिस्टिकल इन्फ्रेंस इज अनदर पार्ट. सो फर्स्ट वी परफॉर्म द डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स. डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स इफ यू वॉन्ट टू चेक द डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स ऑफ एनी डेटा सेट, गो टू एनालाइज, गो टू डिस्क्रिप्टिव एंड मूव
all the variables in which you are interested and click on OK. Descriptive and descriptive. Just see the part. See, go to analyze, go to descriptive, again go to descriptive, go to analyze, go to descriptive, again go to descriptive, and the variable in which you are interested in age of gender of a person, click on it. You are interested in age of a person, click on it. You are interested in health score, click on it. Click on option, click on option. You are interested in mean, you are interested in suppose minimum value, maximum value, range, sum, and click on continue. So this will gives you the, see, this will gives you the descriptives of your data set, descriptive statistics of your data set. Descriptive statistics में आपको gender of a person मिल गया 25, one minimum value है gender person की, minimum value 1 है, maximum 2 है, क्योंकि minimum में male 1 है और female 2 है. इसका age of a person में देखें 34, maximum value 34 है, minimum value 22 है, 56 maximum है, 943 sum है और standard deviation 8.50. health score similarly. तो इस तरह से हमारे पास descriptive of our data set हमें मिल जाता है. Now come to, if you want to check the pie chart of any data, suppose you are interested in pie chart of a gender, means कितने percent हमारे मेल और फीमेल हैं, हम उसे परसेंटेज में शो करना चाहते हैं. तो कैसे करेंगे? जस्ट गो टू एनालाइज, गो टू डिस्क्रिप्टिव, गो टू फ्रीक्वेंसी, गो टू एनालाइज, गो टू डिस्क्रिप्टिव, गो टू फ्रीक्वेंसी. यू आर इंटरेस्टेड इन परसेंटेज ऑफ एज ऑफ अ पर्सन, यू आर इंटरेस्ट, सॉरी रीसेट इट, यू आर इंटरेस्टेड इन जेंडर ऑफ अ पर्सन, व्हाट इज द परसेंटेज ऑफ जेंडर इन द क्वेश्चन आयर, एंड यू आर इंटरेस्टेड इन monthly income. So what we do, just go to chart. You are interested pie chart because you are interested in according to percentage. Go to pie chart, click on percentage, click on continue, click okay. Now come to the output. Output pe ab hum aa jayenge. Now come to the output. See, this is the gender of a person. The blue one is for male and this one is for female. Just click, double click on it. Double click आप करेंगे तो इस तरह से आपको इस तरह का एक क्लिक होने के बाद ये इमेज एक शो होगी. अब यहां पर देखिए टॉप पर ये जो एक बॉक्स दिख रहा है, वैल्यू डेटा लेबल्स मोड, डेटा लेबल्स मोड पे आप क्लिक कर दीजिए. क्लिक ऑन दिस, क्लिक ऑन इट. देखिए दोनों पे जब आप क्लिक करेंगे तो आपको ये देखिए परसेंटेज शो हो गया, परसेंटेज शो हो गया. 44 कितना है परसेंटेज में, ग्रीन वन इज फीमेल, 44% फीमेल है एंड मेल है आपका 56%. तो इस तरह से आप, इस तरह से डेटा के साथ आपको वैल्यूज मिल जाएंगी, 44% फीमेल है एंड 56% मेल है. आप इसको वेरीफाई भी चाहें तो कर सकते हैं. देखिए अब आ गया 44 एंड 56. आप इसको चेक भी कर सकते हैं. देखिए आप देखिए मेल कितना है आपका 56, यहां पर शो हो रहा है डेटा हमारा, मेल 56 है, फीमेल कितना 44%. सिमिलरली हम देख रहे हैं यहां पे, हम इंटरेस्टेड थे मंथली इनकम के पाई चार्ट में. बिलो 2000 जिनकी सैलरी है, जिनकी वेज है, मंथली इनकम है, वो कितने परसेंट है, और 8000 to 10000 है, वो कितने परसेंट है. तो 12% है फर्स्ट ग्रुप, सेकंड जीरो ग्रुप के, यानी बिलो 2000 to 4000 25 है, 4000 to 8000 32% है, एंड 8000 to 10000 32% है. तो इस तरह से हम इन परसेंटेज को अगर हम चेक करें पाई चार्ट के थ्रू, पाई चार्ट में देखिए अभी हमारे पास ये कलर में शो हो रहा है. तो कलर में क्या करेंगे, जस्ट क्लिक, क्लिक ऑन इट, क्लिक करेंगे और क्लिक करते ही हमारे पास एक ये इस तरह से हमें इमेज शो हो जाएगी. अब हमारे पास जस्ट गो टू द टॉप एंड क्लिक ऑन दिस सेक्शन, डेटा लेबल विद मोड, क्लिक ऑन इट. क्लिक करेंगे हम इस पे तो हमारे पास देखिए आ गया ये ब्लू किसका है, ये 8000 to 10000 के लिए, सॉरी
ये है हमारा वायलेट कलर, दिस वन इज ब्लू 12%, ब्लू इज बिलो 2000, व्हाट इज द परसेंटेज ऑफ ग्रीन 24%, मींस 2000 टू 4000 मंथली इनकम रिस्पोंडेंट्स आर 24%, एंड व्हाट इज द परसेंटेज ऑफ ग्रे वन 4000 टू 8000 दैट इज 32% रिस्पोंडेंट बिलोंग टू दैट कैटेगरी। तो इस तरह से आप क्लिक कर दीजिए, कट कर दीजिए, तो ये हमारे पास उसी परसेंटेज में हमें डेटा अकॉर्डिंग टू पाई चार्ट मिल जाएगा। तो ये इस तरह से हम डेटा लेबल मोड का यूज करके हम पाई चार्ट शो कर सकते हैं। नाउ कम टू द नेक्स्ट पार्ट, एंड दिस वन इज डिस्क्रिप्टिव। दिस वन इज गिव्स यू द डिस्क्रिप्टिव ऑफ योर डेटा सेट। सपोज एज आई टोल्ड यू दैट suppose you are interested in what is the suppose I am interested in descriptive of our data according to male and female separately। male ka descriptive kya hai, male ka jo separately descriptive statistics kya hai, aur female ka kya according to gender ya according to monthly income kya hai। to agar hum isko dekhna chahe to hum kis tarah karenge, go to data view, just go to data, go to split file and organize output by group। organize output by group में जाकर के हम जिस method के through interested हैं according to gender और monthly income हम उसको use करेंगे, and repeat the procedure as earlier। यानी repeat the procedure as earlier means ये same procedure, analyze descriptive and descriptive। तो किस तरह करेंगे, go to data view, split file and organize output by group। Now see it according to gender or monthly income। See, go to analyze, first you have to split our data set, split our data set because I am interested in descriptive statistics according to monthly income or gender, या कोई भी आप ले सकते हैं, according to religion भी ले सकते हैं, जैसा आपको जरूरत हो। तो हम इंटरेस्टेड हैं सपोज मंथली इनकम में, आई वांट टू स्प्लिट आवर डेटा सेट, गो टू डेटा एंड जस्ट कम टू द स्प्लिट फाइल, गो टू डेटा एंड क्लिक ऑन स्प्लिट फाइल, स्प्लिट फाइल पे आ जाइए आप, एंड नाउ कम टू द ऑर्गेनाइज आउटपुट बाय ग्रुप्स, क्लिक ऑन ऑर्गेनाइज आउटपुट बाय ग्रुप्स। अब ऑर्गेनाइज आउटपुट बाय ग्रुप्स में यू आर इंटरेस्टेड इन, सपोज यू आर इंटरेस्टेड इन मंथली इनकम, you are interested in descriptives according to monthly income pe karna chahte hain, click on it, click on okay। ab aap dekhenge output ki jo aapke paas window hai, us output ki window mein dekhiye yahan par ek cheez show rahi hai, split file separate, yani split file separate by mi, mi means monthly income, yani file aapki split ho chuki hai। ab aap apply kariye descriptive statistics, go to analyze, go to descriptive, again go to descriptive, and you are interested in age of a person, you are interested in health score according to monthly income। suppose aap interested hain health score mein according to monthly income, yani jiski jaisi monthly income hai uska health score kaisa hai। to is tarah ke descriptive agar aap chahte hain to ye dekhiye, click kiya aapne, ab dekhiye अब ये आउटपुट आपका जो आ रहा है वो सेपरेट हो गया अकॉर्डिंग टू मंथली इनकम। मंथली इनकम में हमारे पास चार ग्रुप थे, बिलो 2000, 2000 टू 4000, 4000 टू 6000, 6 टू 8 एंड 8 टू 10। तो इस तरह से हमारे पास जो ग्रुप थे, ये देखिए मंथली इनकम बिलो 2000 ये लिखा हुआ है, मंथली इनकम बिलो 2000। तो हेल्थ स्कोर इसका एक डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स ब्रीफ आ गया। नेक्स्ट अगर हम देखें तो मंथली इनकम 2000 टू 4000 इसका एक डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स आ गई। सिमिलरली 4000 टू 8000 इसकी डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स एक आ गई सेपरेटली, और मंथली इनकम 8000 टू 10000 इसकी एक डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स सेपरेट आ गई। तो इस तरह से हम डेटा अपना स्प्लिट कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू आर नीड, यानी अगर हम जेंडर के अकॉर्डिंग चाहें तो हम स्प्लिट फाइल में जेंडर के ऑर्गेनाइज आउटपुट बाय ग्रुप में हम जेंडर को सेलेक्ट कर लेंगे। कैसे, सपोज आई एम इंटरेस्टेड इन जेंडर, तो हम क्या करेंगे, गो टू डेटा, अगेन गो टू स्प्लिट फाइल, रीसेट, रीसेट करना पड़ेगा हमें, रीसेट कर देंगे
Now again click on organize output by group. I am interested in gender of a person. Click on it. यहां क्लिक करेंगे अगेन ओके. अब आप देखेंगे आउटपुट की जो आपकी विंडो है, आउटपुट की आप विंडो में अब अगेन देखेंगे स्प्लिट फाइल सेपरेट बाय जेंडर, यानी पहले मंथली इनकम में सेपरेट की, फिर हमने उसको रिसेट कर दिया क्योंकि फर्दर जब एक बार एनालिसिस आपने करी, स्प्लिट कर दी फाइल, और फर्दर एनालिसिस के लिए आपको डेटा को स्प्लिट फाइल को ऑफ करना पड़ेगा, रिसेट करना पड़ेगा, अदरवाइज वो डेटा प्रॉपरली परफॉर्म नहीं करेगा. तो अभी हमने एमआई के थ्रू किया था, मंथली इनकम के थ्रू, तो डेटा को रिसेट किया, अब जेंडर के थ्रू कर दिया. तो जेंडर के थ्रू अगर हम देखना चाहें हेल्थ स्कोर एनालाइज, गो टू डिस्क्रिप्टिव, अगेन गो टू डिस्क्रिप्टिव एंड क्लिक ऑन इट. नाउ यू आर इंटरेस्टेड इन हेल्थ स्कोर, क्लिक ऑन इट, क्लिक कर दिया, देन गो टू ओके. अब देखिए आपका जो आउटपुट होगा जेंडर के अकॉर्डिंग है, यानी मेल और फीमेल के अकॉर्डिंग हम देख रहे हैं जेंडर ऑफ अ पर्सन. यानी ये जो डेटा है 14, यानी 14 हेल्थ स्कोर मेल रिस्पोंडेंट हैं जिनका डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स ये है, और फीमेल जिनका डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स ये 11 फीमेल्स हैं जिनका डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स है. अकॉर्डिंग टू जेंडर हम इस तरह परफॉर्म करेंगे. तो अब हमें फर्दर कोई एनालिसिस अप्लाई करनी हो तो सबसे पहले हम फर्स्ट वी हैव टू मूव टूवर्ड्स द डेटा पे जाएंगे, देन क्लिक ऑन स्प्लिट फाइल एंड रिसेट इट, रीसेट करेंगे एंड देन क्लिक ओके. नाउ वी आर परफॉर्म एनी टाइप ऑफ एनालिसिस, स्प्लिट फाइल ऑफ. अब स्प्लिट फाइल ऑफ है, अब हमारी यानी ओरिजिनल फॉर्म में हमारा डेटा सेट पहुंच गया. तो इस तरह से हम एसपीएसएस में डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स में स्प्लिट फाइल और ये सारी चीजों के साथ डील करेंगे. नेक्स्ट हम जो पोर्शन स्टार्ट करेंगे कल, वो हमारी हमारा जो डेटा बेस्ड होगा बेसिकली, कल हम जो स्टार्ट करेंगे वो हम स्टार्ट करेंगे ट्रांसफॉर्म वेरिएबल और हाइपोथेसिस टेस्टिंग, कल हम स्टार्ट करेंगे जिसमें हम टी टेस्ट के तीनों मेथड्स हम डिस्कस करेंगे. सो थैंक यू एवरीवन. एनी क्वेरी? यस. Any query? Mr. Rafiq, please on the mic. Yes, sir. Yes. Oh, sir. Hello, good evening, sir. Good evening. सर मेरा एक क्वेश्चन था. सर आपने जो अभी थ्री मेथड्स बताए थे नॉर्मेलिटी चेक करने में, तो उसमें जो थर्ड मेथड है दैट इज नॉर्मेलिटी प्लॉट विद टेस्ट के साथ. यस सर. उसमें सर KS और SW मेथड जो बताया, तो उसका एक बार और रूल बता दीजिए सर कि उसमें मतलब अब हम मतलब ये देखेंगे कि हमारा डेटा नॉर्मल है. अच्छा, देखिए सपोज स्क्रीन शेयर हो रही है. जी सर. ओके. नाउ कम टू द SPSS फाइल. सपोज दिस इज आवर डेटा सेट. This is our data set. I am interested in normality plot with test. Yes. Normality plot with test. Go to analyze. Go to descriptive. And again go to explore. Now I am interested in age of a person. Sorry. First we reset it. And I am interested in age of a person. And want to check that our age data follow normal or not. I am interested in health score. To check our age data follow health score follow normality or not, just click on plot. Now unclick the stem and leaf because I am not interested in stem and leaf because it does not perform the normality test. So just click on normality plot with test. क्या करेंगे? Normality plot with test पे हम click कर देंगे. Then click on continue and click on okay. अब ये देखिए, अब हम जब perform कर रहे हैं, हमारे पास जो डेटा आ गया नॉर्मेलिटी प्लॉट विद टेस्ट में, सी दिस वन नॉर्मेलिटी प्लॉट विद टेस्ट एज ऑफ अ पर्सन. सी दिस सिग वैल्यू इज पी वैल्यू. दिस सिग वैल्यू इज पी वैल्यू. दिस वन इज KS टेस्ट, कोल्मोग्रोव स्मिरनोव एंड शैप्रोविक्स टेस्ट. एंड
all p values, sig value means p value is 0.200. Your null hypothesis is data follow normality condition and alternate is follow not your data does not follow the normality condition. तो ये p value जो हमारी आ रही है ये greater है किससे 0.05 से alpha जो हमने पहले से fix कर रखी है. 5% हम लेते हैं generally, है ना मैम? 5% हम लेते हैं तो 5% means 0.05 और ये p value देखिए 0.05 से greater है ना हमारी. Yes sir. हाँ दोनों केसेस में देखिए आप चाहे एज ऑफ अ पर्सन ले लें शैप्रोविक्स टेस्ट ले लें या हेल्थ स्कोर ले लें सारी yes. दोनों कंडीशन में हमारी पी वैल्यू ग्रेटर है किससे 0.05 से. इफ पी वैल्यू इज ग्रेटर देन 0.05 वी एक्सेप्ट आर नल हाइपोथेसिस यानी नल हाइपोथेसिस एक्सेप्ट कर रहे हैं और नल हाइपोथेसिस क्या थी हमारी डेटा फॉलो द नॉर्मेलिटी कंडीशन या डेटा फॉलो द नॉर्मेलिटी तो अगर फॉलो कर रही है तब हम नाउ वी आर एबल टू परफॉर्म द पैरामेट्रिक टेस्ट इस केस में हम कर पाए. इसमें और कुछ मैम पूछना चाहे? यस सर. सर एक क्वेश्चन मेरा जो है नॉर्मलाइजेशन से है कि सर आपने जैसे बताया था कि प्लस टू और माइनस टू होता है प्लस माइनस टू एक होता है स्टैंडर्ड और एक होता है प्लस माइनस थ्री जैसे माइनस थ्री प्लस बहुत जगह पे ये वेरी करता है क्योंकि ऐसा कोई थंब रूल नहीं है इसीलिए इसकी तरफ हम मूव नहीं करते हैं. बेटर होता है हमारा कि टेस्ट फॉर नॉर्मेलिटी बहुत लोग हिस्टोग्राम के थ्रू परफॉर्म करते हैं तो प्रॉब्लम क्या अराइज होती है कि मतलब रिव्यूअर ये कहता है नहीं इट सीम्स दैट लिटिल बिट स्क्यूड राइटली स्क्यूड और लेफ्ट स्क्यूड लेकिन पी वैल्यू के थ्रू हम ज्यादा अच्छा परफॉर्म कर पाते हैं क्योंकि पी वैल्यू से तो हमारी टेस्टिंग परफॉर्म हो जाती है पूरी. ओके सर कोई केएस मेथड जो होता है वो बेस्ट मेथड है एज कंपेयर टू स्क्यूनेस एंड कर्टिसिस मेथड. यस मैम नॉर्मेलिटी प्लॉट बिट टेस्ट के थ्रू ही हम परफॉर्म करें तो ज्यादा बेटर है केएस और शैप्रोविक्स टेस्ट इन दोनों मेथड. लेकिन सर अगर हम स्क्यूनेस और कर्टिसिस फॉलो कर रहे हैं मतलब बिकॉज ऑफ सम रीजंस तो उसमें सर मेरा ये क्वेश्चन है कि जैसे कि डेटा जो होता है वो सैंपल जो हम लेते हैं तो वो अगर स्मॉल होता है तो उसमें ये की प्लस माइनस 1.96 की रेंज हम रखते हैं मोस्टली कि अगर हमारे उतनी में स्क्यूनेस और कर्टिसिस की वैल्यूज आ रही है इट मीन्स कि हमारा डेटा नॉर्मल है और अगर उससे थोड़ा ज्यादा सैंपल है तो अनदर कंडीशन होती है कि प्लस माइनस 2.58 की भी रेंज होती है. हाँ, और अगर उससे भी जी सर अगर उससे भी ऊपर जी हाँ प्लीज प्लीज कंप्लीट तो सर उससे भी अगर हमारा सैंपल ज्यादा है 600 650 ये उससे भी ज्यादा जाता है तो एक 3.29 होता है. तो सर मुझे कंफर्म करना था कि अगर हमारा डेटा मतलब जो सैंपल है अगर वो 600 से ऊपर है तो क्या हम 3.29 का रेफरेंस दे सकते हैं और अगर हाँ तो कौन साइकोलॉजिस्ट है वो जिनका हम रेफरेंस यहाँ पे दे सकते हैं. एक्चुअली प्रॉब्लम क्या अराइज होती है कि 3.29 या इस रेंज में जो लेते हैं मैक्सिमम मैं जो समझ पा रहा हूँ ये प्लस माइनस 2 जेड की वैल्यू है जी. तो ये जो बेसिकली बेटर है कि आप परफॉर्म करें नॉर्मेलिटी प्लॉट बिट टेस्ट ये सबसे बेटर है क्योंकि रिव्यूअर्स के जब कोई फिक्स रूल नहीं होता है तो प्रॉब्लम ये फिर ये मेथड ये रिव्यूअर पे होता है कि एट ए टाइम वो किसके पास गया है और कितना उसको वो लाइटली लेता है या इग्नोर कर देता है क्योंकि अगर किसी चीज को वो कंसिडर कर लेता है कि बेटर क्या है कि अच्छा एक चीज ये भी प्रॉब्लम क्या अराइज हो जाती है कि कभी कदार ये हम देखते हैं कि स्टैट्स का जो कॉन्सेप्ट है यस सर स्टैटिस्टिकल जो कॉन्सेप्ट है दूसरे लोग जो यूज करते हैं अदर सब्जेक्ट्स में तो वो एकदम डेविएट हो जाते हैं क्योंकि बहुत लोग कुछ गलत मेथड यूज कर लेते हैं क्योंकि बहुत सारे यूट्यूब्स पे वीडियोस पड़े रहते हैं और क्योंकि कंसर्न जो सब्जेक्ट है इसका इफेक्ट इसके इम्पोर्टेंस बहुत है अदर सब्जेक्ट में लोग लिखने लगते हैं बुक तो ये प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है जनरली. तो बेटर है कि आप टेस्ट फॉर नॉर्मेलिटी यूज करिए नॉर्मेलिटी प्लॉट विद टेस्ट यूज करिए पी वैल्यू के थ्रू आप शो करिए तो आपको मूव करने की कहीं किसी भी मेथड के 3.29 लें 2.58 लें इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी. सर अगर डेटा हमारा मतलब ये भी बोलते हैं सर ऐसा भी कुछ है क्या स्टैटिस्टिक में कोई रूल है कि अगर आपका डेटा मतलब सैंपल साइज बहुत ज्यादा लार्ज है इन डेट केसेस डेट कंडीशन के आपका डेटा ऑटोमेटिकली नॉर्मलाइज माना जाता है. हाँ बहुत लोग कंसीडर करते हैं कि डेटा हमारा नॉर्मल है क्योंकि रियल लाइफ में जब आप डेटा लेते हैं जी लेकिन एक और प्रॉब्लम है कि जब रियल डेटा पे हम करते हैं तो जनरली नॉर्मल फॉलो नहीं करता है. जनरली नॉर्मल फॉलो नहीं करता है लार्ज डेटा क्योंकि आपके पास आप उसको अज्यूम नहीं कर सकते कि नॉर्मल फॉलो करेगा और समटाइम्स करता है इसीलिए नॉर्मेलिटी
अब ये होता है क्योंकि जब आप जैसे मैं स्टैट्स में कर रहा हूँ सपोज करिए, तो यस मेरे सर, पास अगर पेपर आया तो मैं चेक करूंगा नॉर्मेलिटी कंडीशन कि यस सर, आपने टी टेस्ट अप्लाई करने से पहले नॉर्मेलिटी को फॉलो किया है कि नहीं। लेकिन यही यस चीजें अगर किसी और पेपर में किसी और सब्जेक्ट में जाए तो अगर वो स्टैटिस्टिशियन नहीं है क्योंकि वो दूसरे पार्टिकुलर सब्जेक्ट का है तो यस वो सर, उसको इग्नोर कर देता है, तो वहां पे चल जाता है। लेकिन कहीं कहीं ओके अभी मैं एक सर, केस मेरे पास एक था कि उनका पेपर पब्लिश हो गया एक अच्छे जर्नल में, और ये प्रॉब्लम आई कि उसके बाद एक साल बाद वो वहां पर उस डेटा पे क्लेम किया कि पार्टिकुलर ईयर का डेटा आपका नॉर्मेलिटी फॉलो नहीं कर रहा है। ओके सर, तो ये उसमें फिर वो पेपर उनका भी पब्लिश हुआ और नहीं कर रहा था तो सही था। तो इस तरह के केसेस अराइज होते हैं कि अगर बच गए तो बच गए, नहीं तो ये तो इस सर तरह वही है कि के एक टेस्टिंग है, मतलब स्टैटिस्टिक एक टेस्टिंग हमें करना जरूरी है, हम ऐसे नहीं कह करना चाहिए। सकते बिल्कुल कि अगर बिल्कुल हमारा करना चाहिए। लार्ज सैंपल है तो हम उसके बेसिस पे हम ऑटोमेटिकली नहीं कह सकते कि नहीं, हमारा डेटा बिल्कुल नॉर्मलाइज है। बिल्कुल नहीं कह सकते क्योंकि आप इसको इग्नोर करके चलिए तो ठीक है, इग्नोर कर दिया आपने और बच गए तो ठीक है, पब्लिश हो जाएगा। जी लेकिन सर, करना चाहिए क्योंकि कंडीशन ही दे रखी है, टी टेस्ट है या नोवा है, ये सारी चीजें यही आपको। एक्चुअली हमको लगाना है टी टेस्ट। एक्चुअली मेरी हाँ पीएचडी है इसी में ही, तो एनालिसिस के टाइम है ये मेरा, तो इसलिए फिर मेरे को थोड़ा क्वेरीज थी तो इसलिए मैंने जी, पूछा आपसे प्रॉब्लम प्रॉब्लम डाउट। ये भी है कि टी टेस्ट के लिए कंडीशन मस्ट है कि आपका डेटा नॉर्मल फॉलो करना चाहिए। अगर यस टी सर, टेस्ट टू सैंपल टी टेस्ट है सपोज करिए और आपका डेटा फॉलो नहीं कर रहा है नॉर्मल, तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, नॉन पैरामेट्रिक की तरफ मूव कर जाइए क्योंकि उसका अल्टरनेट, टी टेस्ट का अल्टरनेट हमारे पास विल्कॉक्सन मान विटनी यू टेस्ट है, ओके सर, बस उसको यूज कर लीजिए, कोई नहीं कहेगा, इसकी कंडीशन की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। हम सारी चीजें, हमारी सारी चीजें फेयर हैं, हम क्यों वो करें, मतलब लाइटली लें इसको। जी सर, जी थैंक यू सर, थैंक यू फॉर योर थैंक सजेशंस। यू, थैंक यू सो मच। एनीवन एल्स? यस, एनीवन एल्स? ओके सर, आई थिंक देयर इज नो एनी क्वेश्चंस, ओके थैंक तो यू। आई थिंक सर वी विल सी यू टुमारो सर ओके ओके थैंक यू। सेम टाइम, तब तक के लिए बाय एवरीवन। इफ ओके देयर यू थैंक यू हैव एनी एवरीवन। क्वेश्चंस, इफ यू हैव देयर एनी क्वेश्चंस रिगार्डिंग टुडे सेशन और यस्टरडे सेशन, काइंडली मेंशन इन द व्हाट्सएप ग्रुप और मेल अस। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू, थैंक यू थैंक एवरीवन, यू थैंक सर, यू, थैंक यू, थैंक थैंक यू, यू, थैंक सी यू टुमारो।